नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम मधुमालिनी बसंत के बारे में चर्चा करेंगे। यह रसायन शीत वीर्य और कफ तथा पित्त प्रकोप का शमन करने वाला है। इसके सेवन से पुराने विषम ज्वर, अधिक दिन से आने वाला पुराना ज्वर तथा रस रक्तादि धातुगत ज्वर नष्ट हो जाता है। यदि मलेरिया ज्वर को दूर करने के लिए ज्यादा पुनैन खाली हो, जिससे शरीर पीला या दुर्बल हो गया हो, पेट, आंखें, सिर आदि में जलन होती हो, प्यास ज्यादा लगती हो, पसीना अधिक आता हो, रात में कुछ हरारत भी हो जाती हो, भूख कम लगती हो, शरीर में खून की कमी आदि उपद्रव होने पर इस रसायन के प्रयोग से बहुत लाभ होता है। यह शीतवीर्य तथा पित्त शामक होने के साथ साथ ज्वरघ्न भी है। प्रमेह, रक्त प्रदर, रक्त पित्त, अर्श यानी बवासीर, श्वास, पुराना अतिसार यानी दस्त तथा राजा क्षमा जैसे विषैले कीटाणु नाशक एवं बल वीर्यवर्धक भी है। इसके अतिरिक्त गर्भिणी की कमजोरी और बच्चों के सूखा रोगों के लिए भी यह बहुत श्रेष्ठ दवा है। राज्य क्षमा की सभी अव्यवस्थाओं में यह रस अमृत सदृश लाभकारी है। खांसी, श्वास, पांडु, कामला, नेत्रों की दुर्बलता आदि में भी इसका प्रयोग सर्वश्रेष्ठ माना गया है। जीर्ण ज्वर में अधिक दिन तक लगातार ज्वर रहने से दोष, वात, पित्त, कफ, धातु, रस रक्तादि में मिलाकर उसे निर्बल करते हुए ज्वर उत्पन्न कर देते हैं। ऐसी दशा में रोगी निर्बल और कांतिहीन हो जाता है, सुंदरता चली जाती है, भूख नहीं लगती है, आंखों में गड्ढे आ जाते हैं, मंदाग्नि हो जाती है तथा धातु कमजोर हो जाती है। इन लक्षणों के उपस्थित होने पर मधुमालिनी बसंत के साथ छोटी पीपल का चूर्ण तथा गुड़ची यानी गिलोय का सत या सितोपलादि चूर्ण के साथ शहद मिलाकर देने से अत्यंत फायदा होता है। इसका प्रधान कार्य रसवाहिनी नाड़ियों तथा लसिका ग्रंथियों पर होता है। रक्त कणों की वृद्धि में यदि कुछ बाधा देखने में आए तो इस रसायन में मंडूर भस्म मिलाकर देना बहुत अच्छा है। साथ साथ अमृतारिष्ट या लोहा सब भी देते रहें। छोटे छोटे बच्चों की शारीरिक शक्ति बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कफ वृद्धि के कारण मंदाग्नि हो जाना, रुचिपूर्वक दूध नहीं पीना, मंद मंद ज्वर भी बना रहना, धीरे धीरे कमजोरी बढ़ते जाना, शरीर में खून की कमी, कमजोरी के कारण अथवा हड्डियों की कमजोरी की वजह से चलने में असमर्थ होना आदि लक्षणों में मधुमालिनी बसंत का प्रयोग करने से लाभ होता है, क्योंकि यह कफ और ज्वर आदि को दूर करता है, किंतु सबसे बड़ा काम यह करता है कि कैल्शियम की वृद्धि कर हड्डियों को मजबूत बनाता है तथा स्नायुओं की दुर्बलता को नष्ट कर देता है, जिससे बच्चे पुष्ट होकर चलने फिरने लग जाते हैं। वात और कफ की विकृति से जठराग्नि बंद हो जाती है। फलस्वरूप अन्नादिक का अच्छी तरह से पचन नहीं हो पाता है। फिर वायु का कोप विशेष हो जाने से पतले दस्त कभी भी हो जाते हैं। इसमें थोड़ा ज्वर होना, शरीर में दर्द, कुछ रोज के लिए दस्त भी कम हो जाते हैं, परंतु फिर वही पुरानी रफ्तार शुरू हो जाती है। दस्त थोड़ी मात्रा में होना, कमजोरी, जी मचलाना, थोड़ा भी भोजन करने पर नहीं पचना, खट्टी डकारें आना आदि लक्षण होने पर इस रसायन का प्रयोग करना चाहिए। इससे प्रकोपित वात और कफ शांत हो जाते हैं तथा जठराग्नि की वृद्धि होकर पचन क्रिया भी ठीक ठीक होने लगती है। फिर धीरे धीरे पतले दस्त भी आने बंद हो जाते हैं। रस रक्तादिगत ज्वरों में भी इसका उपयोग किया जाता है। आयुर्वेद का ऐसा सिद्धांत है कि जैसे ज्वर के दोषों वात, पित्त, कफ में मिलाकर वात ज्वर, पित्त ज्वर, कफ ज्वर आदि लक्षण प्रकट होते हैं। इन ज्वरों में धातुगत ज्वर
को छोड़ और सभी अवस्था के ज्वरों में इसका प्रयोग करने से अभूतपूर्व सफलता मिलती है। यह रसायन गर्भिणी के ज्वर को दूर करता है तथा गर्भाशय एवं गर्भस्थ शिशु की भी रक्षा करता है। अधिक रजः स्त्राव या प्रदर आदि रोगों के कारण गर्भाशय कमजोर हो जाता है, जिससे यह अपना काम अच्छी तरह नहीं कर पाता। परिणाम स्वरूप गर्भाशय में बीज नहीं रुकता। यदि कदाचित संयोग से ठहर गया हो तो मुश्किल से 2-3 महीने तक किसी तरह रुका रहता है। बाद में गर्भ नष्ट हो जाता है। किन्हीं स्त्रियों की तो इसकी आदत सी पड़ जाती है। यदि गर्भ अधिक दिन तक रहा तो गर्भिणी को बुखार आने लगता है। ऐसी अवस्था में बच्चा पैदा हुआ तो वह कमजोर, दुर्बल, अल्पायु और रक्तहीन पैदा होता है। इन उपद्रवों से रक्षा करने के लिए मधुमालिनी बसंत का उपयोग अवश्य करना चाहिए, क्योंकि इस रसायन का सेवन करने से गर्भाशय के सब दोष मिट जाते हैं तथा गर्भिणी का ज्वर दूर हो जाता है और बच्चा हष्ट पुष्ट हो जाता है। मधुमालिनी बसंत शुद्ध हिंगुल, खरपर भस्म या यशद भस्म, मुर्गी के अंडे के छिलके के मिश्रण से बनाया जाता है। इसमें साथ में ही सफेद मिर्ची का चूर्ण भी डाला जाता है, कपूर का चूर्ण भी डाला जाता है, कचूर, बड़हर का रस, इन सभी के मिश्रण से मधुमालिनी बसंत बनाई जाती है। मधुमालिनी बसंत की एक गोली शहद या सफेद जीरे के चूर्ण के साथ या दूध से प्रयोग करने से अत्यंत लाभ होता है। मधुमालिनी बसंत रस बैद्यनाथ, डाबर, दूध पावेश्वर, रसाला आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।